मैंने संगीत रिपोर्ट को बहुत बहुत स्वागत। जमीक आप देख पारे आम ए गुंडीचा घाई बुली आसचु आमर घटगाँ तारिणी बुलिया लगे आसलु तो पहड़ पड़ जाता तो पहड़ पड़ 3:30 बेलू पहड़ खोल तो ये 3:10 हो गला आम एठू बाहर तो ये बुलिया लगे पलि आसलु तलू सब बुलिकी आस सारे ऊपर भ्यूटा मुझे देखा चाहिए फर्स्ट ये मो सांग अच्छी बहुत ही गोटे सिनिक लोकेशन आपड़ी आसपारे आसिए माने जदि आप घटगाँ तारिणी माँ दर्शन करने लगे आस तो ये तारिणी टेम्पल रू कि 12 किलोमीटर दूर हम हरिचंदनपुर पाखरे हम जदि आप ट्रेन रे आसती ट्रेन रे आसले तो आप बस रे ही जी बस रे आप आसपारे ना तो जदि पर्सनाल गाड़ी रे आप आस तो ये निश्चय आप आसपारे बहुत ही गोटे भल जगह आउ माने टाइम पास करने लगी माइंड फ्रेश करने लगी बहुत भल सान घागरा बड़ घागरा तो टाउन में अच्छी आपण मैंने जब आसिए के तो से निश्चय जी बट यहाँ गोटे माने गाँ भितर अच्छी गोटे माने बहुत भल जगह सिनिक लोकेशन टाइम पास करेंगे माइंड फ्री करेंगे आम ये आसते टाइम हो गला आम ये जा 3:10 हो गला तो जल्दी आम ये बाहर गले दर्शन करके पुणी टाउन भी जबार अच्छी तो थैंक यू वेरी मच फॉर वाचिंग लाइक शेयर सब्सक्राइब।